औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर अकबर अली अंसारी अपने यूट्यूब होम्योपैथिक चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। और नाजरीन, आज एक मेडिसिन के बारे में बात करेंगे जो कि एक बेहतरीन मेडिसिन है और मुख्तलिफ जो दर्द हैं, यानी कि दर्द जो कि सीने में होने वाले दर्द के लिए एक इम्पोर्टेंट मेडिसिन है, अहम मेडिसिन है। नाजरीन, ये दवाई जो है वो एक्रेड लेटविस से तैयार की जाती है। ये दवाई इस वक्त काम आती है जबकि मरीज़ जो है शल जो है, यानी कि मरीज़ जो है इंतहाई तकलीफ दे खांसी में मुब्तला होता है। और याद रखें कि इसके अलावा और मुसलसल खराशदार खांसी होती है। ऐसा डर लगता है कि सीने को फाड़ देगी। इस्तिस्काए सदर की वजह से मुसलसल खांसी आती है और सांस दिक्कत से आता है और जिस्म जो है वो घुटने वाला होता है, यानी दम घुटने वाला होता है, दम घुटने वाला दर्द होता है। और इस हज़ियान में लर्जा तारी होता है और बेख्वाबी के केसों में ये दवाई इंतहाई कारगर साबित होती है। जबकि नींद ना आती हो, टांगें और बाजू ठंडे पड़ गए हों। नाजरीन, ये दवाई जो है ये सीने के दर्द और दम घुटने वाली खांसी के लिए इंतहाई इम्पोर्टेंट मेडिसिन है, जैसे कि मैंने बयान किया। और ये बेहतरीन मेडिसिन है। और इसके लिए दवाई की कौन सी मकदार जो है वो इस्तेमाल की जाएगी, ये जो मेडिसिन जो है मदर टिंचर में इस्तेमाल होती है। इसके 1 से लेकर 10 कतरे तक जो है वो लिए जा सकते हैं। 5 कतरे से आगाज़ किया जाता है, जबकि 1 से 10 कतरे तक लिए जा सकते हैं। 5 कतरे सुबह दोपहर लेने से इसकी तमाम जो अलामात हैं वो रफ़ा हो जाती हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियो जो है मिलती रहें।